राधे राधे। तो आज हम बनाएंगे सूजी से बहुत ही सॉफ्ट, इतना ज़्यादा सॉफ्ट है कि मुंह में जाते ही घुल जाता है। बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होगा। तो हमने बारीक वाली सूजी यूज़ किया, आप तो चाहे मोटी वाली, क्योंकि इसमें कुछ भी नहीं देखना होता, क्योंकि हम इसे ग्राइंडर में पीसने वाले हैं। तो इस तरीके से इसमें मोयम देंगे और जो है इसके बाद जो है परफेक्ट तरीके से मिक्स करेंगे। जब इसमें मुट्ठी बढ़ने लगे अच्छे से ही, जब परफेक्ट तरीके से ये पूरा मोयम सूजी में जो है घुल मिल जाएगा ना, तो इस तरीके से मुट्ठी बनने लगेगी। तब हमें गुनगुना पानी से इसे गूँथ के आटा के जैसे रेडी करना है। जैसे हम आटा गूँथते हैं ना, सेम वैसे। इतना सॉफ्ट हो जाता है सूजी, इतना मस्त लगता है, इससे लगता है कि ना इसके नमकीन बना ले, इतना ज़्यादा ये सॉफ्ट हो जाता है। धीरे धीरे आप देखेंगे कि इसका डो बन के रेडी हो जाएगा। और इसके कलर देख रहे हैं ना, एकदम वाइट। अब हम इसकी मुट्ठियाँ बनाएंगे। तो इस तरीके से बस मुट्ठी में लेना है और थोड़ा सा प्रेस करना है ना, तो इस तरीके से मुट्ठियाँ बन के रेडी होती है। और इन मुट्ठियों को हम डीप फ्राई करने वाले हैं। जी हाँ, और बहुत ही जल्दी ये सब बनने वाला है। इसका प्रोसेस ना इतना मतलब सिंपल है, साथ ही साथ बहुत ही कम समय लगता है। तो प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। सारी मुट्ठियाँ रेडी करने के बाद हम इसे डीप फ्राई करने वाले हैं। और वो भी जो है धीमी आंच में, हाई फ्लेम पे नहीं, मीडियम पे कर सकते हैं आप, पर जो है बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं। तो जब तक ऑयल गर्म हो रहा है तब तक हम जो है ये ड्राई फ्रूट भी जो है फ्राई करेंगे। तो अभी नहीं, पहले जो है मुट्ठियाँ फ्राई कर लेते हैं। और ये जो है ना बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया, हमने मीडियम पे किया है। आप चाहे तो इसे जो है लो फ्लेम पे करेंगे तो और अंदर से भफेगा और अंदर से पक जाएगा। और इसे हम लाइटली गोल्डन ब्राउन होने तक जो है फ्राई करने वाले हैं। बिल्कुल लाइट लाइट, हल्का पिंकी पिंकी नज़र आए उतना ही करना है, ज़्यादा बहुत डार्क नहीं करना है, नहीं तो उससे टेक्सचर के साथ साथ कलर और साथ ही साथ टेस्ट भी बहुत डिफरेंट लगेगा। तो इस तरीके से लाइट आ चुका है, तो इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। देख रहे हैं बहुत ही अच्छे से ये फ्राई भी हो गया। और इतना जल्दी ही सब कुछ होता है ना, इतने जल्दी ही लड्डू बन के रेडी होते। और ऐसे लग रहा था कि टोटल हमने मार्केट से इसे ख़रीदा है जब ये प्रॉपर बन के रेडी हुआ। तो अब ये हम अपनी श्यामाजू और लल्ला के लिए बना रहे हैं। तो इस तरीके से ये हल्का बहुत ज़्यादा गर्म है, ठंडा करके कोशिश करें आप इस तरीके से तोड़ लें। अभी तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, शायद बाद में जो है हल्का सा टाइट भी हो जाए। तो इसे तोड़ने के बाद हम ना प्रॉपर ठंडा कर लेंगे। जब ये ठंडा हो जाए, आपको लग रहा हो हाँ ठंडा हो चुका है, हल्का हल्का गुनगुना है, तब आपको इसको ग्राइंडर में डाल के और इसे पीस लेना है। इससे इसका टेस्ट आहा मज़ा ही आ जाता है। और ये अच्छे से पिस भी जाता है। आप चाहे तो इसे छान लीजिए। और इतना बारीक पिसा है, ऐसे लग रहा है फिर से ये सूजी बन गया है। और बहुत ही मस्त लग रहा था देखने में, ये देखिए। और इतना ज़्यादा परफेक्ट बन के रेडी है कि क्या ही बताएं। तो अब इसमें हम पाउडर शुगर डालेंगे और साथ ही साथ इसमें थोड़ी सी इलायची डाल के इन सभी को मिक्स करके हम साइड में रखेंगे। और फिर हम एक पैन में ढेर सारे कटे हुए ड्राई फ्रूट को डाल के जो है हल्का सा उसे देसी घी में हमें रोस्ट कर लेना है, यानी कि फ्राई टाइप कर लेना है। और इस तरीके से जब आपको लगे कि हमारा ड्राई फ्रूट फ्राई हो चुका है, तो इसे निकालने के बाद हम इसमें बेसन डालेंगे आधा कप, वो भी बाइंडिंग के लिए, ताकि हमारा लड्डू जो है ना गोला बन पाए। क्योंकि सूजी से तो उतना परफेक्ट गोला बनेगा नहीं, और हमने देसी घी भी ज़्यादा नहीं यूज किया है, इसलिए बाइंडिंग के लिए और साथ में फ्लेवर टेस्ट के लिए जो है ये बेसन डाला जाता है। इसे धीमी आंच में जो है आप भूनिए। और जब बिस्किटी फ्लेवर में आ जाए, देख पा रहे हैं हल्का हल्का ब्राउनी फ्लेवर में आ चुका है, तो इसे हम जो है ट्रांसफ़र करेंगे उसी बाउल में। और गर्म ही रहे तो ही ट्रांसफ़र कर लीजिए, क्योंकि जल्दी जल्दी आपको करना है। अब इसमें हमने थोड़ी सी किशमिश और जो फ्राई किया हुआ ड्राई फ्रूट था उसे डाल के अच्छे से मिक्स किया। बहुत ज़्यादा गर्म है कि मिक्स ही नहीं हो रहा था। फिर हमने जो है एक कलछी की हेल्प से इसे जो है अच्छे से मिक्स किया, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा हॉट था। और इसे मिक्स करने के बाद अगर आपकी ड्राई फील हो रहा है तो हल्का सा देसी घी जो है पिघला के डाल सकते हैं। अगर बाइंडिंग ठीक है, गोले बन रहे हैं, तब घी की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ज़्यादा हो जाएगा। और अगर बहुत ज़्यादा ड्राई फील हो रहा है, गोले नहीं बन रहे हैं, तो प्लीज़ देसी घी डालिएगा। हमने ड्राई कोकोनट भी डाला है ताकि इसका टेस्ट और अच्छा आए और अच्छा लगे। और इस तरीके से आपके गोले बनने रेडी हो गए। इतने मस्त लड्डू, इतने सॉफ्ट, इतना मतलब देखने में इसका टेक्सचर हर एक चीज़ इतना अमेजिंग लग रहा था वाकई में। खाने में तो उससे
आउटस्टैंडिंग है, बहुत ही टेस्टी ये जो है लड्डू बनके। और मुझे ना तब खुशी होती है जब मेरी कोई चीज़ बहुत ही परफेक्ट बने, और राधा रानी की कृपा से हर एक चीज़ उतना ही परफेक्ट बनता है जितना कि होना चाहिए। और इस तरीके से ये लड्डू भी बहुत ही सुंदर बना था। तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब शेयर करिए। ये लड्डू एक बार ट्राई करिएगा। इसमें बेसन का भी फ्लेवर है, सूजी का भी है, थोड़ा ड्राई कोकोनट, तीनों को जैसे मिक्स करके बनाया ना, तो अमेजिंग फ्लेवर है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और इतना सुंदर कलर इसका आया था, मतलब अमेजिंग, बहुत ही सुंदर कलर था। तो प्लीज़ चैनल को ढेर सारा शेयर करिए ताकि थोड़ी हेल्प हमें और थोड़ी हेल्प आपको भी मिल पाए। इतना सुंदर सुंदर वीडियो आपको हर दिन मिलता है। और हम फिर इसमें थोड़े से पिस्ता के कतरन डालेंगे और बस एंजॉय करिए। ये लड्डू कैसा लगा ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा। राधे राधे।